ये है जापान की शिंकानसेन ट्रेन जो 320 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से दौड़ती है। पर क्या आपको मालूम है कि जापानीज लोग अपनी बुलेट ट्रेन के आगे पानी की पिचकारी क्यों मारते हैं? अगर आप सोच रहे हैं कि ये चलती हुई ट्रेन को धोते हैं तो ऐसा नहीं है। असली वजह है कि सर्दियों में ट्रैक पर काफी ज्यादा मात्रा में बर्फ जम जाती है, जिससे ज्यादा स्पीड होने पर ट्रेन डिरेल हो सकती है और हजारों लोगों की जान जोखिम में पड़ सकती है। इसी को रोकने के लिए सर्दियों में शिंकानसेन ट्रेन के ट्रैक पर गर्म पानी का स्प्रे किया जाता है। ये हॉट पानी बर्फ को जमने नहीं देता और साथ में धुलाई भी हो जाती है।